तोते की एक अनोखी आदत थी। हर दिन जो भी वो देखता, महसूस करता या सुनता, चाहे वो खुशी हो या दुख, वो उसे एक छोटे से जामुन के बीज पर अपनी छोटी सी चोंच से लिख देता। उसे विश्वास था, अच्छी यादें हमें मुस्कान देती हैं और बुरी यादें उन्हें दिल में नहीं रखना चाहिए, बस लिखकर प्यार से छोड़ देना चाहिए। वो एक छोटी सी जूट की पोटली अपनी पीठ पर बांधकर उड़ता था और हर बीज उसमें डाल देता था। शुरू में उसे ये सब बहुत अच्छा लगता था। वो सोचता, ये पोटली उसकी सबसे कीमती चीज है, उसके जीवन की कहानियां। लेकिन धीरे धीरे बीज बढ़ते गए और पोटली भारी होने लगी। अब उसके पंख थकने लगे थे। वो ऊंचा उड़ नहीं पाता था।